हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस समय मैं मौजूद हूँ अपनी हीरो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक साइकिल के साथ। तो दोस्तों, हमारे चैनल पर एक हमारे दोस्त का कमेंट आया था कि भैया मेरे पास हीरो इलेक्ट्रिक साइकिल है, उसके मोटर से आवाज़ आ रही है खटर पटर की, तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो आज मैं इसमें पूरी जानकारी देने वाला हूँ दोस्तों। तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे कि नोटिफिकेशन बेल भी दबा दीजिएगा, आपको अगली वीडियो मिलेगी। तो दोस्तों, हम बताते हैं मोटर से आवाज़ क्यों आती है। तो मोटर में होता है अंदर बैरिंग। ये यहाँ पीछे इलेक्ट्रिक साइकिल में होता है मोटर, पीछे वाले पहिए में, और इसमें बैरिंग होता है। वो बैरिंग कई बार ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से खटर पटर की आवाज़ आती है, या फिर यहाँ से ये बोल्ट ढीले हो जाते हैं तो भी इसमें प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा, अगर पीछे से आवाज़ आ रही है तो उसकी ग्रीसिंग, ऑयलिंग और साफ़ सफाई का भी ध्यान रखेंगे, तो उससे जो ये प्रॉब्लम है वो ठीक हो सकती है। और एक बात और, आप लोग धुलाई करते हैं इसमें तो उसमें जो है पानी चला जाता है, रस्ट लग जाता है, तो उसकी भी आप लोग साफ़ सफाई करेंगे तो उससे भी आवाज़ जा सकती है। तो दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो एक बार फिर रिक्वेस्ट करता हूँ, आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, नमस्ते।